क्या आप सोच रहे हैं कि कैनेडा और यूनाइटेड स्टेट्स में से कौन सा देश आपके लिए सबसे ज्यादा अफोर्डेबल है क्या आप भी ये जानने के लिए उत्सुक हैं कि किस देश में आपको मिलेगा हायर सैलरीज बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज और लोअर टैक्सेस और अगर हम बात करें लिविंग कॉस्ट की तो क्या कैनेडा और यूनाइटेड स्टेट्स में से किसका बजट आपके लिए सही रहेगा आज हम इस वीडियो में इन दोनों देशों के बीच का लिविंग कॉस्ट कंपैरिजन करेंगे और जानेंगे कि कौन सा देश आपके सपनों को पूरा करने के लिए ज्यादा सुटेबल है क्या आपको लगता है कि आपने पहले ही सब कुछ जान लिया है रुकिए रुके इस वीडियो में हम आपको वो हिडन फैक्ट्स बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा क्या कनाडा का पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम और सब्सिडाइज डे केयर आपको यूनाइटेड स्टेट्स के एक्सपेंसिव हेल्थ केयर और हाई चाइल्ड केयर कॉस्ट से ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है या फिर आपको हायर इनकम लोअर टैक्सेस और अफोर्डेबल लिविंग की तलाश है जो आपको यूनाइटेड स्टेट्स में मिल सकता है हम टोरंटो, शिकागो वैनकूवर सियाटल कैलगरी डेनवर और एडमिंटन जैसी मेजर सिटीज का कंपैरिजन करेंगे और दिखाएंगे कि इन शहरों में कौन सा कंट्री आपके लिए ज्यादा सूटेबल है इसके साथ ही हम बताएंगे कि रेंट प्राइसेस ग्रोसरीज यूटिलिटीज और हेल्थ केयर एक्सपेंसिस के बीच कैसे अंतर आता है और किस कंट्री में ये एक्सपेंसेस आपके बजट को सबसे ज्यादा फिट करते हैं तो क्या आप रेडी हैं अपनी इमिग्रेशन जर्नी को आसान और सक्सेसफुल बनाने के लिए अगर हां तो इस वीडियो को पूरा देखें और जानिए किस कंट्री में आपको मिलेगा वो परफेक्ट लाइफस्टाइल, बेटर अपॉर्चुनिटीज और कॉस्ट इफेक्टिव लिविंग जील इमिग्रेशन कंसल्टेंसी में आपका स्वागत है हम आपके वीजा और इमिग्रेशन प्रोसेस को आसान और सही तरीके से हैंडल करने में मदद करते हैं चाहे आप अब्रॉड स्टडी करने जा रहे हो जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर सेटल होने का प्लान बना रहे हों हम आपकी पूरी जर्नी में आपके साथ हैं आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में कैनेडा और यूनाइटेड स्टेट्स में लिविंग कॉस्ट का कंपैरिजन। रिसेंटली कैनेडा में लिविंग कॉस्ट इतनी इंक्रीज हो गई है कि इसके कारण बहुत सारे कैनेडियंस अब यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ माइग्रेट कर रहे हैं इसका मेन रीजन क्या है सबसे बड़ा कारण है कॉस्ट ऑफ लिविंग और जॉब अपॉर्चुनिटीज जब हम लिविंग कॉस्ट की बात करते हैं तो इसमें हाउसिंग ग्रोसरीज यूटिलिटीज और हेल्थ केयर जैसी बेसिक नेसेसिटीज शामिल हैं इन सभी चीजों की प्राइसेस पिछले कुछ सालों में काफी बढ़ गई हैं खासकर बड़े सिटीज में जैसे टोरंटो और वैनकूवर इसके मुकाबले यूनाइटेड स्टेट्स में कई एरियाज में लिविंग कॉस्ट कंपैरेटिवली कम है और साथ ही जॉब अपॉर्चुनिटीज भी ज्यादा हैं इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे दोनों देशों की लिविंग कॉस्ट को और देखेंगे कौन सा देश आपके लिए ज्यादा अफोर्डेबल है क्या कैनेडा में मिलने वाली सोशल बेनिफिट्स और हाई क्वालिटी हेल्थ केयर का खर्च हाई लिविंग कॉस्ट के मुकाबले जस्टिफाई करता है या फिर क्या यूनाइटेड स्टेट्स में कंपैरेटिवली लोअर लिविंग कॉस्ट और बेटर जॉब प्रोस्पेक्ट्स ज्यादा अट्रैक्टिव बनाते हैं हम इन दोनों एस्पेक्ट्स को डिटेल्ड तरीके से एनालाइज करेंगे ताकि आप समझ सकें कि कौन सा देश आपकी फाइनेंशियल बर्न और लाइफ नीड्स के लिए बेहतर है हमें यह भी देखना होगा कि दोनों देशों में वेजेस और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज कैसे डिफर करती हैं क्योंकि जॉब मार्केट का सीधा असर आपके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पर पड़ता है सो लेट्स डाइव इन टू द कंपेरिजन एंड अंडरस्टैंड द इकोमिक रियालिटीज ऑफ बोथ नेशन्स अब हम कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज का कम्पेरिजन करेंगे जो कैनेडा और यूनाइटेड स्टेट्स में कल्चरली और इकोनॉमिकली सिमिलर हैं इन सिटीज़ का कंपेरिजन करके हम समझ पाएंगे कि दोनों देशों में लिविंग कॉस्ट का क्या फर्क है टोरटो और शिकागो दोनों मेजर इकोनॉमिक हब्स हैं और इनकी क्लाइमेट और पॉपुलेशन भी काफी सिमिलर हैं टोरंटो जो कनाडा का सबसे बड़ा सिटी है और शिकागो जो यूनाइटेड स्टेट्स का थर्ड लार्जेस्ट सिटी है दोनों ही फाइनेंस टेक और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में काफी स्ट्रांग हैं लेकिन शिकागो में जनरली लिविंग कॉस्ट थोड़ा कम है खासकर हाउसिंग और प्रॉपर्टी प्राइसेस में दूसरी ओर वैनकूवर एक और टल दोनों सिटीज बहुत क्लोज हैं ज्योग्राफिकली और इनके बीच क्लाइमेट और पॉपुलेशन भी एक जैसे हैं हालांकि सियाटल में जॉब अपॉर्चुनिटीज की अबंडेंस और टेक इंडस्ट्री के ग्रोथ के कारण लोग वहां पर ज्यादा माइग्रेट कर रहे हैं लेकिन वैनकूवर की कॉस्ट ऑफ लिविंग इस कंपैरिजन में थोड़ी ज्यादा है खासकर रियल एस्टेट प्राइसेस में फिर आते हैं कैलगरी और डेनवर पर जो दोनों सिटीज रॉकीज के पास हैं और इनकी इकोनॉमीज भी ऑयल और आउटडोर लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई हैं कैलगरी में ऑयल इंडस्ट्री का मेजर इन्फ्लुएंस है जबकि डेनवर में टेक और ऑन्टरप्रिन्योरियल इकोसिस्टम ज्यादा प्रोमिनेंट है लेकिन दोनों सिटीज में क्वालिटी ऑफ लाइफ और आउटडोर एक्टिविटीज की बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं लास्टली एडमिंटन और मिनी की बात करें तो ये दोनों सिटीज बहुत कोल्ड विंटर्स और शॉपिंग सेंटर्स के लिए फेमस हैं और इनके आर्ट्स और कल्चर सीन भी काफी सिमिलर हैं हालांकि मिनियापलस की कॉस्ट ऑफ लिविंग एडमिंटन से थोड़ी अधिक हो सकती है लेकिन दोनों सिटीज में लिविंग एक्सपेंसेस स्पेशली यूटिलिटीज और ट्रांसपोर्टेशन मॉडरेट रहते हैं इस कंपैरिजन से हम देख सकते हैं कि कल्चरली और इकोनॉमिकली सिमिलर होने के बावजूद इन सिटीज़ के बीच लिविंग कॉस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज और लाइफ में कई इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस हैं जो अल्टीमेटली डिसाइड करते हैं कि कौन सा सिटी आपके लिए ज्यादा अफोर्डेबल और सूटेबल हो सकता है अब हम इन सिटीज़ की तुलना करते हुए रहने की लागत के बारे में विस्तार से जानेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं मीडियन हाउस होल्ड इनकम की जब हम इन सिटीज की एवरेज इनकम को कंपेयर करते हैं तो एक इंटरेस्टिंग ट्रेंड देखने को मिलता है कनाडा में मीडियन इनकम काफी स्टेबल है और जनरली अक्रॉस द कंट्री इनकम डिस्पैरिटी उतनी ज्यादा नहीं होती वहीं यूनाइटेड स्टेट्स में इनकम गैप ज्यादा प्रोमिनेंट है और सिटीज के बीच इनकम लेवल्स में काफी वेरिएशन देखने को मिलता है उदाहरण के तौर पर शिकागो की मीडियम इनकम सियाटल से कम है हालांकि दोनों सिटीज की इकोनॉमी टेक फाइनेंस और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में काफी स्ट्रांग है शिकागो में जनरली हाई कॉस्ट ऑफ लिविंग होने के बावजूद मीडियम हाउस होल्ड इनकम वहां पर लोअर होती है कंपेयर टू सियाटल जहां टेक इंडस्ट्री की ग्रोथ और हाई पेइंग जॉब्स के कारण एवरेज हाउस होल्ड इनकम ज्यादा है इसके अलावा वैनकूवर की मीडियम इनकम कैलगरी या एडमिंटन से भी कम हो सकती है क्योंकि वैनकूवर की कॉस्ट ऑफ लिविंग खासकर रियल एस्टेट और हाउसिंग मार्केट में काफी हाई है जबकि कैलगरी में वही मीडियम इनकम एक ज्यादा कंफर्टेबल लाइफस्टाइल सपोर्ट करती है वहीं मिनियापुलिस में मीडियम इनकम थोड़ा हायर है टू एडमिंटन लेकिन हाउसिंग प्राइसेस और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट्स की वजह से वहाँ की लिविंग कॉस्ट उतनी अफोर्डेबल नहीं रहती इस कंपैरिजन से हम ये देख सकते हैं कि इनकम डिस्पेरिटी और एवरेज हाउस होल्ड इनकम में काफी डिफरेंसेस होते हैं और ये फैक्टर्स ओवरऑल लिविंग कॉस्ट पर सीधा असर डालते हैं इनकम डिस्ट्रीब्यूशन की यह वेरियंस ही हमें ये समझने में मदद करती है कि किस सिटी में रहने की लागत कितनी होगी और किस सिटी में आपको ज्यादा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और क्वालिटी ऑफ लाइफ मिलेगी अगर हम नेशन वाइड इनकम की बात करें तो यूएस में इनकम का डिस्पैरिटी काफी ज्यादा है आप मिसिसिपी में फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर कमा सकते हैं जबकि मैसेच्यूसेट्स में वन हंड्रेड थर्टी थाउजेंड डॉलर तक यह दिखाता है कि यूनाइटेड स्टेट्स में इनकम लेवल्स में काफी वेरिएशन है और यह इकोनॉमिक इनइालिटी को रिफ्लेक्ट करता है वहीं कनाडा में इनकम डिस्पैरिटी उतनी ज्यादा नहीं होती और इसकी इनकम डिस्ट्रीब्यूशन यूएस के साधन स्टेट्स जैसे मिसिसिपी के बराबर होती है कनाडा की इगैलिटेरियन अप्रोच के कारण इनकम गैप्स ज्यादा नहीं होते और वहां के हाई इनकम और लो इनकम एरियाज के बीच फर्क उतना बड़ा नहीं होता यूएस के एक्सट्रीम्स को ध्यान में रखते हुए अगर आप एक हाई पेइंग स्टेट में रहते हैं जैसे कैलिफोर्निया या न्यूयॉर्क तो आपको अच्छी सैलरी मिल सकती है और ये स्टेट्स आपके अर्निंग पोटेंशियल को सिग्निफिकेंटली बूस्ट कर सकते हैं दूसरी ओर लो पेइंग स्टेट्स में जैसे मिसिसिपी या वेस्ट वर्जीनिया इससे एक चैलेंज हो सकता है क्योंकि वहां की एवरेज इनकम बहुत कम होती है और लिविंग कॉस्ट भी कंपैरेटिवली हाई हो सकती है कनाडा इसके मुकाबले ज्यादा बैलेंस्ड और इग्लिटेरियन अप्रोच अपनाता है जहां इनकम वेरिएंस अपेक्षाकृत कम होती है लेकिन फिर भी हाई इनकम प्रोविंसेस जैसे ऑन्टेरियो और ब्रिटिश कोलंबिया में अर्निंग्स थोड़ी ज्यादा हो सकती है हालांकि ओवरऑल इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में कैनेडा में आपको ज्यादा इनकम इक्वालिटी देखने को मिलती है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के इकोनॉमिक डिस्पैरिटी से कहीं ज्यादा बैलेंस्ड है अब बात करते हैं टैक्सेस की क्योंकि आपकी टेक होम इनकम उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी आपकी ग्रोथ सैलरी कैनेडा में टैक्सेस ज्यादा होते हैं क्योंकि यहां पर आपको मैंडेटरी कॉन्ट्रीब्यूशन भी देनी होती हैं जैसे कि पेंशन प्लान्स और एम्प्लॉई इंश्योरेंस ये सब सोशल सेफ्टी नेट्स के तहत होते हैं जिससे गवर्नमेंट आपको अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स और पेंशन प्रोवाइड करती है इसका मतलब यह है कि आप टैक्सेस के रूप में ज्यादा पे करते हैं लेकिन बदले में आपको यूनिवर्सल हेल्थ केयर पेंशन बेनिफिट्स और सोशल सिक्योरिटी जैसी सर्विसेज मिलती है। दूसरी और, हैं दूसरी ओर यूएस में टैक्सेस कंपैरेटिवली कम है लेकिन यहां आपको हेल्थ केयर और कई सर्विसेज के लिए एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ता है यदि आपके पास प्राइवेट इंश्योरेंस है तो भी आपको कोपेज और डिडक्टेबल्स का सामना करना पड़ता है जो ओवरऑल लिविंग कॉस्ट को इंक्रीज करते हैं कनाडा में पब्लिक हेल्थ केयर होता है और यहाँ की मेजॉरिटी सर्विसेज काफी अफोर्डेबल या फ्री होती हैं जो कि आपके आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस को रिड्यूस कर देती हैं तो कनाडा में हेल्थ केयर एक्सपेंसेज काफ़ी कम होते हैं जबकि यूनाइटेड स्टेट्स में हेल्थ केयर पर बहुत ज्यादा खर्च होता है और ये आपके मंथली बजट को सिग्निफिकेंटली इम्पैक्ट करता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि टैक्स ब्रैकेट्स भी बहुत प्रभावित करते हैं आपकी ओवरऑल लिविंग कॉस्ट को कैनेडा में एक व्यक्ति की आय पर उच्च टैक्स रेट्स होती हैं जो कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल प्रेशर बना सकती है खासकर उन लोगों के लिए जो हाई इनकम ब्रैकेट में आते हैं उदाहरण के तौर पर कनाडा में अगर आपकी इनकम सेवेंटी थाउजेंड डॉलर से ज्यादा है तो आपको हाई टैक्सेस पे करने पड़ सकते हैं जो आपके टेक होम इनकम को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर देते हैं हालांकि यूएस में भी हायर इनकम ब्रैकेट्स पर हाई टैक्सेस होते हैं लेकिन कई राज्यों में स्टेट टैक्स नहीं होता जिससे वहां की ओवरऑल टैक्स रेट कम होती है जैसे कि टैक्सस या फ्लोरिडा में कोई स्टेट इनकम टैक्स नहीं है जिससे आपको फेडरल फेडरल टैक्स के अलावा कोई और सिग्निफिकेंट स्टेट टैक्स बर्डन नहीं होता इस वजह से ओवरऑल टैक्स बर्डन यूएस में कुछ स्टेट्स में कनाडा के मुकाबले कम हो सकता है हालांकि यह प्राइमरली डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट में रहते हैं टैक्सेस के इन डिफरेंसेस के कारण कनाडा में ओवरऑल लिविंग कॉस्ट यूएस के मुकाबले कहीं ज्यादा हो सकती है लेकिन के साथ आपको सोशल बेनिफिट्स भी मिलती हैं, जबकि यूएस में आपको ज्यादा पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ता है खासकर हेल्थ केयर और इंश्योरेंस के मामले में अब हम बात करेंगे हाउसिंग की जो आपकी सबसे बड़ी मंथली एक्सपेंस होती है रेंट प्राइसेस को देखते हुए वैंकूवर सबसे एक्सपेंसिव सिटी है कनाडा में लेकिन अगर हम वैनकुवर को बाहर कर दें तो बाकी कनाडा में रेंट यूनाइटेड स्टेट्स के मुकाबले ज्यादा नहीं है वैनकूवर का रियल एस्टेट मार्केट इतना एक्सपेंसिव है कि वहां की रेंट प्राइसेस स्काई रॉकेट कर चुकी हैं और ये इकोनॉमिक डिस्पैरिटी को रिफ्लेक्ट करता है दूसरी तरफ अगर हम वैनकूवर को हटा दें तो बाकी कैनेडियन सिटीज में रेंट रिलेटिव टू इनकम यूएस के मुकाबले बहुत फर्क नहीं डालते सियाटल जो यूनाइटेड स्टेट्स में एक मेजर टेक हब है रेंट रिलेटिव टू इनकम के हिसाब से सबसे बेस्ट ऑप्शन बनकर सामने आता है सियाटल में एवरेज रेंट और इनकम के बीच का रेशियो बहुत फेवरेबल है क्योंकि वहां की टेक इंडस्ट्री की ग्रोथ के कारण सैलरीज भी अच्छी हैं लेकिन हाउसिंग कॉस्ट ज्यादा बर्डन नहीं डालती वहीं कनाडा में अगर हम वैनकूवर को हटा दें तो औसतन दोनों देशों में रेंट का अंतर सिर्फ टू परसेंट होता है जो दर्शाता है कि ओवरऑल रेंट एक्सपेंसेस दोनों देशों में लगभग समान है इस कंपैरिजन से यह साफ होता है कि जबकि वैनकूवर की हाउसिंग मार्केट एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव है बाकी कैनेडा और यूनाइटेड स्टेट्स में रेंट और हाउसिंग कॉस्ट्स में ज्यादा फर्क नहीं है और आपके इनकम टू रेंट रेशियो के हिसाब से दोनों देशों में हाउसिंग अफोर्डेबिलिटी लगभग बराबरी की है लेकिन अगर हम हाउसिंग मार्केट की बात करें तो यूनाइटेड स्टेट्स में बहुत सी ऐसी एरियाज हैं जहां होम बाइंग प्राइसेस ज्यादा अफोर्डेबल हैं खासकर मिडवेस्ट और साधर्न रीजन्स में इन एरियाज में हाउसिंग प्राइसेस बहुत रीजनेबल होते हैं और ये यंग प्रोफेशनल्स और फैमिलीज के लिए एक अट्रैक्टिव ऑप्शन बनते हैं दूसरी ओर कैनेडा में खासकर टोरोंटो और वैनकूवर जैसे मेजर सिटीज में होम ओनरशिप एक बड़ी चैलेंज बन गया है इन सिटीज में रियल एस्टेट प्राइसेस इतनी हाई हैं कि बहुत से लोग रेंटिंग या सबर्बन एरियाज में मूव करने के बारे में सोचते हैं टोरंटो और वैनकूवर में रियल एस्टेट की कीमतें बढ़ने के कारण लोग अब अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए दूसरे एरियाज की तरफ देख रहे हैं क्या आपको पता है कि रियल एस्टेट प्राइसेस के कारण बहुत से लोग अब सबर्बन एरियाज में मूव कर रहे जहां रेंट और बाइंग कॉस्ट दोनों कम है ये सबर्ब्स उन लोगों के लिए एक वायबल ऑप्शन बन गए हैं जो सिटी सेंटर्स में एक्सपेंसिव हाउसिंग का सामना नहीं कर सकते यही कारण है कि कई यंग प्रोफेशनल्स और फैमिलीज को कनाडा में एक जगह चुनने के लिए आउटसाइड सिटी लिमिट्स की ओर रुख करना पड़ता है यहां उन्हें ज्यादा स्पेस और अफोर्डेबल हाउसिंग मिलती है जो अर्बन एरियाज में मुश्किल से उपलब्ध होती है वाइल्ड हाउसिंग प्राइसेज इन मेजर सिटीज लाइक टोरोंटो एंड वैनकूवर कंटिन्यू टू राइज पीपल आर फाइंडिंग मोर प्रैक्टिकल सोल्यूशंस इन द सबर्ब्स विच ऑफर अ बेटर बैलेंस ऑफ कॉस्ट ऑफ लिविंग एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ अब हम देखेंगे ग्रोसरीज यूटिलिटीज कार ओनरशिप और एंटरटेनमेंट जैसी एवरीडे एक्सपेंसेस को ग्रोसरीज और गैस की प्राइसेस यूनाइटेड स्टेट्स में जनरली सस्ती होती हैं क्योंकि वहां के फार्मिंग सिस्टम्स ज्यादा एफिशिएंट हैं और एग्रीकल्चर के प्रोडक्शन कॉस्ट्स कंपैरेटिवली कम होते हैं इसके अलावा यूएस में गैसोलीन की प्राइसेस कनाडा के मुकाबले ज्यादा अफोर्डेबल होती हैं जिससे वहाँ का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम रहता है वहीं कैनेडा में गैस प्राइसेस अधिक हैं खासकर वैनकूवर और टोरंटो जैसे मेजर सिटीज में क्योंकि वहां की फ्यूल टैक्सेस और डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट ज्यादा होती हैं। अब अगर हम बात करें एंटरटेनमेंट की तो दोनों देशों में लगभग समान खर्च होते हैं लेकिन वैनकूवर में यह खर्च कहीं ज्यादा होता है यूएस में आमतौर पर मूवी टिकट्स डाइनिंग आउट और स्पोर्ट्स इवेंट्स काफी अफोर्डेबल होते हैं और वहां का एंटरटेनमेंट सेक्टर ज्यादा कंपेटिटिव है जिससे प्राइसेस लोअर रहते हैं लेकिन कनाडा में इन सबकी कीमतें काफी बढ़ी हुई हैं खासकर अगर आप टोरंटो या वैनकूवर जैसे एक्सपेंसिव सिटीज में रहते हैं डाइनिंग आउट मूवीज और लाइव स्पोर्ट्स इवेंट्स की प्राइसेस कनाडा में ज्यादा होती हैं जो वहां के हायर कॉस्ट ऑफ लिविंग और कंज्यूमर टैक्सेस को रिफ्लेक्ट करती हैं इसके अलावा एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस यूएस के कई शहरों में कम होते हैं क्योंकि वहां की कल्चरल इवेंट्स और एंटरटेनमेंट फैसिलिटीज ज्यादा एक्सेसिबल और चीपर हैं इस तरह यूएस में एंटरटेनमेंट पर खर्च करने के लिए ज्यादा ऑप्शन होते और कैनेडा में यह खर्च थोड़ा ज्यादा होता है खासकर उन सिटीज में जहां लिविंग कॉस्ट्स हाई हैं अब हम हेल्थ केयर की बात करेंगे यूनाइटेड स्टेट्स में हेल्थ केयर एक्सपेंसिस बहुत ज्यादा होते हैं खासकर अगर आपके पास एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड इंश्योरेंस नहीं है यहां तक कि अगर आपके पास इंश्योरेंस है तो भी आपको को पेज और डिडक्टेबल्स का सामना करना पड़ता है जो आपके आउट ऑफ पॉकेट कॉस्ट को बढ़ा सकते हैं यूएस हेल्थ केयर सिस्टम मुख्य रूप से प्राइवेट इंश्योरेंस और आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसिस पर आधारित है जिससे कई लोग मेडिकल बिल्स के लिए बहुत बड़ा फाइनेंशियल बर्डन महसूस करते हैं खासकर अगर उन्हें लंबी बीमारी या बड़ी सर्जरी की जरूरत हो इसके मुकाबले कैनेडा में हेल्थ केयर के मामले में आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ मेडिकल सर्विसेज फ्री होती हैं या बहुत ही कम चार्जेस पर अवेलेबल होती हैं खासकर पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम के तहत कैनेडा में यूनिवर्सल हेल्थ केयर सिस्टम होने के कारण आपको किसी भी इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज के लिए ज्यादा खर्च नहीं करना पड़ता और सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली मेडिकल सर्विसेज की लागत बहुत कम होती है दूसरी ओर यूनाइटेड स्टेट्स में डिडक्टेबल्स कोपेस और आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस बहुत हाई हो सकते हैं जो लंबे समय में आपके बजट पर सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट डालते हैं खासकर अगर आप किसी ऐसी बीमारी का इलाज करा रहे हैं जिसमें लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट की जरूरत हो कैनेडा में इसके विपरीत हेल्थ केयर सिस्टम का लक्ष्य अफोर्डेबल एक्सेस को सुनिश्चित करना है जिससे लोग क्वालिटी केयर प्राप्त कर सकते हैं बिना किसी फाइनेंशियल स्ट्रेन के इस तरह कैनेडा में हेल्थ केयर कॉस्ट यूएस की तुलना में बहुत कम और अधिक मैनेजेबल होते हैं जो वहां के यूनिवर्सल हेल्थ केयर मॉडल को एक बड़े एडवांटेज के रूप में पेश करता है अब हम बात करेंगे फैमिली लाइफ की। कनाडा में परिवारों के लिए कई बेनिफिट्स हैं जैसे कि डे केयर सब्सिडीज और एक्सटेंडेड पेरेंटल लीव कनाडा में कई प्रोविंस में टेन डॉलर्स पर डे डेयर सब्सिडी है आपको 52 वीक्स ऑफ पेड पेरेंटल लीव मिलती है जो परिवारों को अपने बच्चों की देखभाल करने के लिए एक बेहतर मौका देती है यह फाइनेंशियल सिक्योरिटी और वर्क लाइफ बैलेंस को सुनिश्चित करता में अलग है वहां कोई फेडरली मैंडेटेड पेरेंटल लीव नहीं है जिससे कई परिवारों को पेड लीव की सुविधा नहीं मिलती और उन्हें काम पर वापस लौटने का दबाव बनता है इसके अलावा यूएस में डे केयर एक्सपेंसिस भी बहुत ज्यादा होते हैं और इनका फाइनेंशियल बर्डन परिवारों पर पड़ता है बच्चों के लिए टैक्स क्रेडिट्स भी लिमिट होते हैं जैसे सिक्स हंड्रेड डॉलर पर चाइल्ड और मैक्सिमम वन थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर एनुअल जो कि कैनेडा के मुकाबले बहुत कम है यूएस में हालांकि कुछ स्टेट्स और एम्प्लॉयर्स पेड लीव या सब्सिडाइज डे केयर प्रोग्राम्स प्रदान करते हैं लेकिन यह पूरी तरह से फेडरल लॉ पर आधारित नहीं होता और एक्सेसिबिलिटी सीमित रहती है इस प्रकार कनाडा में फैमिली बेनिफिट्स और चाइल्ड केयर सब्सिडीज परिवारों के लिए ज्यादा सपोर्टिव होते हैं जबकि यूनाइटेड स्टेट्स में फाइनेंशियल असिस्टेंस और चाइल्ड केयर बेनिफिट्स की सीमा थोड़ी ज्यादा रिस्ट्रिक्टिव होती है आपको यह जानकर खुशी होगी कि कैनेडा में पेरेंटल लीव के अलावा एक और मेन डिफरेंस है जो फैमिली लाइफ को आसान बनाता है सब्सिडाइज चाइल्ड केयर यह पॉलिसी वर्किंग पेरेंट्स के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट सिस्टम है जिससे वे अपने बच्चों को हाई क्वालिटी चाइल्ड केयर फैसिलिटीज में छोड़ सकते हैं बिना फाइनेंशियल बर्डन के कैनेडा में ज्यादातर प्रोवेंसेज में अफोर्डेबल डे केयर की सर्विसेज उपलब्ध हैं जो पेरेंट्स को फाइनेंशियल रिलीफ देती हैं और उन्हें अपने प्रोफेशनल ऑब्लिगेशंस और फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बीच बेहतर बैलेंस बनाने में मदद करती हैं यह पॉलिसी खासकर उन फैमिलीज के लिए महत्वपूर्ण है जो मिडिल क्लास या लोअर इनकम हाउसहोल्ड्स से आते हैं क्योंकि इससे उन्हें बच्चों की देखभाल के लिए अत्यधिक एक्सपेंसेस का सामना नहीं करना पड़ता दूसरी ओर चाइल्ड केयर कॉस्ट की बात करते हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स में ये एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा होते हैं और यह किसी भी मिडिल क्लास फैमिली के लिए एक भारी फाइनेंशियल बर्डन बन सकते हैं यूएस में बच्चों की देखभाल की कॉस्ट कई बार फैमिलीज मंथली बजट्स का एक बड़ा हिस्सा बन जाती हैं जो उन्हें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनाए रखने में मुश्किलें पैदा करती हैं इसके मुकाबले कनाडा में ज्यादातर प्रोविंसेस में अफोर्डेबल डे केयर की ऑप्शन होती हैं जो पेरेंट्स को ज्यादा फ्रीडम देती हैं और उनके वर्क लाइफ बैलेंस को एनहांस करती हैं इस प्रकार सब्सिडाइज चाइल्ड केयर के कारण कनाडा में फैमिली लाइफ को संभालना कहीं ज्यादा मैनेजेबल और कॉस्ट इफेक्टिव बन जाता है जबकि यूनाइटेड स्टेट्स में यह एक बड़ा फाइनेंशियल चैलेंज हो सकता है जो वर्किंग पेरेंट्स के लिए एक मेजर कंसर्न बन जाता है तो जब हम ओवरऑल कॉस्ट ऑफ लिविंग की बात करते हैं तो दोनों देशों में अपनी अपनी प्रोज और कॉन्स हैं यूनाइटेड स्टेट्स में हायर सैलरीज लोअर टैक्सेस एंड सस्ती ग्रोसरीज और गैस मिलती हैं लेकिन इन एडवांटेजेस को हाई हेल्थ केयर और डे केयर कॉस्ट बैलेंस कर देते हैं यहां हेल्थ केयर एक्सपेंसिस और चाइल्ड केयर कॉस्ट काफी ज्यादा हो सकते हैं जो किसी भी मिडिल क्लास फैमिली के लिए एक बड़ा फाइनेंशियल बर्डन बन सकते हैं दूसरी ओर कनाडा में हायर टैक्सेस होते हैं लेकिन आपको बेटर सोशल प्रोटेक्शंस मिलती हैं जैसे कि पब्लिक हेल्थ केयर और सब्सिडाइज डे केयर जो लॉन्ग टर्म में फाइनेंशियल सिक्योरिटी और पीस ऑफ माइंड देते हैं कनाडा में यूनिवर्सल हेल्थ केयर और अफोर्डेबल चाइल्ड केयर की वजह से परिवारों को ज्यादा सपोर्ट मिलती है खासकर जब वर्किंग पेरेंट्स को वर्क लाइफ बैलेंस बनानी होती है लेकिन अगर आप इमिग्रेशन का सोच रहे हैं तो ये आपके लाइफ स्टाइल प्रायोरिटीज और फैमिली सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि कौन सा देश आपके लिए ज्यादा सुटेबल है अगर आप हाई इनकम चाहते हैं और लो टैक्सेस में कंफर्टेबल हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स बेहतर हो सकता है खासकर अगर आप फास्ट पेस्ड करियर ग्रोथ और हाई पेइंग जॉब अपॉर्चुनिटीज की तलाश में हैं। लेकिन अगर आपको पब्लिक सर्विसेज और सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं तो कनाडा आपके लिए सही हो सकता है क्योंकि वहां की सोशल सेफ्टी नेट्स और हेल्थ केयर सिस्टम ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव और एक्सेसिबल हैं अल्टीमेटली आपकी पर्सनल गोल्स फाइनेंशियल प्रेफरेंसेस और लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए दोनों देशों में से कोई भी एक आपके लिए आइडियल चॉइस हो सकता है